जैसे कि आपने डिजाइन देखे, देयर इज ऑलवेज अ सिमिलैरिटी. In the designing language, we call that as the family face. Yes, जैसे कि अगर मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल दूं, आप समझ सकते हैं there's a basic difference between a BMW, a Mercedes and an Audi. लेकिन उनके जो सेगमेंट्स हैं, जैसे कि मर्सिडीज का ए क्लास है और मर्सिडीज का हाईएस्ट सेगमेंट एस क्लास, उसमें भी डिजाइन में कहीं ना कहीं सिमिलैरिटीज आपको दिखाई देंगी.